प्रेगनेंसी में बनाना खाने से सर्दी जुकाम खांसी नहीं होता है। कोल्ड और कफ आपको वायरसेस और बैक्टीरिया से होता है, ना कि फ्रूट्स खाने से। बनाना तो इनफैक्ट आपके लिए एक नेचुरल इंस्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी है। इसका पोटेशियम लेग क्रैम्प्स में हेल्प करता है। इट इज़ गुड फॉर डाइजेशन। इससे कॉन्स्टिपेशन और एसिडिटी में रिलीफ मिलता है। और साथ ही इसमें है गुड डोज ऑफ विटामिन B6, जिसकी वजह से आपको मॉर्निंग सिकनेस में रिलीफ मिलता है।